आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं आरआरबी एनटीपीसी जो टाइपिंग का जो रिजल्ट आने वाला था उसको लेकर हम बात करने वाले हैं। तो आप सबका फाइनली आरआरबी एनटीपीसी का जो टाइपिंग का जो एग्जाम है वो बहुत ही पहले एग्जाम आयोजित कर दी गई थी और आपका जो रिजल्ट फाइनली ये जारी कर दी गई है। अगर अभी तक रिजल्ट नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक देखने को मिल जाएगा। उस लिंक पर जाकर वो प्रेस कर लेना है। प्रेस करने के बाद आप डिस्क्रिप्शन में जाकर वहाँ से अपना आरआरबी एनटीपीसी जो टाइपिंग का रिजल्ट है वहाँ से डाउनलोड आप कर सकते हैं। तो आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग का जो रिजल्ट जारी कर दिया गया, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है। डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक पर जाकर प्रेस कर लीजिए। प्रेस करके वहाँ से अपना रिजल्ट बार में देख सकते हैं। ये रिजल्ट कुछ ही देर पहले जारी किया गया और डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया गया जहां से सारे स्टूडेंट अपना रिजल्ट चेक कर लिए। जल्दी से जल्दी अभी डिस्क्रिप्शन में जाइए, जाके अपने रिजल्ट को आसानी तरीके से जाकर जल्दी से जल्दी चेक कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है।